होंगे बाहर। सो आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं बोट सुप्रीम एयरबड्स। ये एयरबड्स बहुत अच्छे हैं, इनका क्वालिटी बहुत है, स्पेशली द एआई टेक्नोलॉजी, जिसकी वजह से हमको माइक्रोफोन में कोई इशू नहीं आएगा। बाय द वे, अभी जो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, इसका ऑडियो भी इन्हीं से लिया जा रहा है। यू गाइस कैन आल्सो गिव अ रिव्यू ऑन दैट। कैसा है ये सीटे के बजाय देख सकते हैं आप लोग, हमको अलग अलग बच गया है एंड इसकी क्वालिटी बहुत प्रीमियम क्वालिटी दिख रही है, बहुत लाइट वेट है बड्स। हमने इसको वाइट एंड ग्रीन में ऑर्डर किया है। इसमें अलग अलग कलर्स के वेरिएंट्स भी अवेलेबल है। टाइप सी और रीसेट बटन भी दिया हुआ है हमको। फील वेरी स्मूथ एंड प्रीमियम।